सो गाइस, कैसे हैं सभी लोग। वेलकम बैक टू व्लॉग। तो अभी दिन के बज रहे हैं 2 और अभी बारिश हो रही है। मैं अभी छत पे बैठा हूँ। तो अनफॉर्चुनेटली आज हम कहीं बाहर तो जा नहीं पाएंगे क्योंकि बारिश हो रही है। तो इसलिए मैं आपको पूरे दिन से लेकर रात तक अपना डेली का रूटीन बताऊँ मैं क्या क्या करता हूँ। तो अभी मिलते हैं आपको सीधा नीचे। गाइस, आज के मेन्यू में दाल चावल हैं और बहुत टकाटक बने हैं। तो अभी तो सिर्फ ट्रेलर है, एक ही प्लेट है अभी तो, और खाएंगे। वो मिलते हैं सीधा खाना खाने के बाद। Much later. मैं खाना खा के सो गया था। मैं जैसे ही खाना खा के उठा तो मैं अपने घर के पीछे वाले पार्क में आया। और इस पार्क में इस वक्त ग्रीनरी बहुत ज़्यादा हो रही है। मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं कह सकते। इस पार्क में जितने भी पेड़ पे वो धूल चिपकी हुई थी सारी उतर चुकी है। बहुत बढ़िया लग रहे हैं पेड़। तो मैंने इस चीज़ के सिनेमैटिक शॉट्स क्रिएट किया है, जाके उसको एंजॉय करो। आप बताओ अंकल, सब बढ़िया? देख लो कहीं को कैसे रह रही हो। उल्टा बोलता होगा। कहीं को कैसे रह रही हो बता दो। चलो कोई बात नहीं, फटाफट से चलते हैं हम मंदिर। अब हम सब रेडी हो चुके हैं, बारिश भी रुक चुकी है और चलें आप, परमिशन हो तो चलें। तो गाइज़, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना है, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करना और कमेंट करना नीचे की तरफ।